ਹਾਨਾ ਕਬਰਵਾਲਾ ਦੇ ਹਦਾਇਤ ਪਿੰਡ ਹੈਗਾ ਇਹ ਆਲਮ ਵਾਲਾ ਉੱਥੇ ਸਾਨੂੰ 17 ਤਾਰੀਖ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇਤਲਾਹ ਮਿਲੀ ਸੀ ਕਿ ਇੱਕ ਡੈੱਡ ਬੋਡੀ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈ ਹੋਈ ਸੀ ਉਸਕੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਸਾਡੇ ਡੀਐਸਪੀ ਲੰਬੀ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ ਬਰਾੜ ਐਸਐਸਓ ਕਬਰਵਾਲਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਟੀਮ ਨੇ ਬਿਲਕੁਲ ਪ੍ਰੌਂਪਟਲੀ ਐਕਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਔਰ ਉੱਥੇ ਮੌਕਾ ਮੌਾਇਨਾ ਕੀਤਾ ਤੇ ਇਨੀਸ਼ੀਅਲ ਸਟੇਜ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ 174 ਕੀ ਕਾਰਵਾਈ ਕੀਤੀ ਸੀ लेकिन पुलिस अपना थोरली इन्वैस्टिगेशन करके अठारह तारीख में असी मर्डर केस रजिस्टर किया दो कियाूज हूं तक फट चुके हैं जो मरण वाला है जसकौर उसकी वाइफ कुलदीप कौर और एक उसका फ्रेंड जगमीत सिंह दोनों ने मिल के और जसकौर कौर का मर्डर किया उसके बाद में इन्होंने किसी नक ना हो इसकी बिना पर इन्होंने उद्दा पटक के और एक सिरिंज भी उत्थे रख दी उसके कोल की सभी ने लगे कि इसकी ड्रग से डेथ हुई है उसके बाद में इसके ब्लड भी निकला सी क्योंकि इन्होंने सिराणे के जो तकिया होंद उससे इसका गला दबा के और मर्डर किया तो कन कुछ खून भी निकलिया तो इन्होंने कपड़े चेंज करके वो किसी कैनाल फेंक दिए वो भी असें रिकवर कर ली है और इन दूजे कपड़े पहना के और चले गए सी तो ये साड़ी कब्बरवाला पुलिस की एक बहुत वो कामयाबी है कि ब्लाइंड मर्डर विदिन ट्वेंटी फोर आवर्स असी ट्रेस कर सफल हुए हैं जो लेडीज हैगी कुलदीप कौर इसके खिलाफ अभी असी रिसेंटली दिसंबर के भी एक एक्साइज एक्ट के तहत एफ आई आर लॉन्च की थी सी।

एस्टेब्लिश हो गए थी इसके लिए दोनों आपस के बीच एक दूसरे के साथ रहना चाहते थे तो इसी वजह रंजिस के इन्होंने जसकौर कौर का मर्डर किया हाँ जी दोनों अक्यूज अभी अरेस्ट कर लिए जगमीत सिंह है जो एक डिपावाली हैगा फाजिलका देव उतो रहने वाला है ये लास्ट डेढ़ दो मंथ से जो मरण वाला हैगा और जगमीत आपस में एक दूसरे के फ्रेंड बने थे उसके बाद में मरण वाले के वाइफ के साथ इसके संबंध तो नहीं एज ऑफ नाउ देखो अभी इन्वेस्टिगेशन हैगा अभी फड़े है बंदे वो डिटेल असली पे वेरीफाई करेंगे